تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث من أصل الإيمان: الكف عمن لا إله إلا الله، لا تكفره بذنب، ولا تخرجه من الإسلام بعمل، والجهاد ماض ما بعثني الله إلى أن يقاتل آخر هذه الأمة الدجال، لا يحضره زور جائر ولا عدل عادل، والإيمان بالأقدار. رواه الإمام الهمام أبو داود في سننه. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. معزز دوستوں، آج 22 فروری 2021 ہے. آپ کے یہاں جامعہ سیدہ خنسہ لبنات الاسلام مانسیرا میں میری اسلامی ماؤں بہنوں بیٹیوں کا ختم بخاری کا پروگرام ہے. میں سب سے پہلے ان پڑھنے والی بچیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جنہوں نے پڑھایا ہے ان کے پڑھانے کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. کوئی بہت بڑی بات ہے ایک خاتون کو پڑھ جانا، ایک معاشرے کو پڑھ جانا. میں خواتین سے گزارش کروں گا ذرا توجہ کریں، آپ بات سننے کی کوشش فرمائیں. آپ کی اس گفتگو سے ان طالبات کا سبق بھی خراب ہوگا جو بیچاری پڑھنے کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں. میری بات سن رہی ہے میری مائیں بہنیں؟ مجھ تک آپ کی آوازیں آ رہی ہیں. آپ کی آواز کا پردہ ہے، خاموشی اختیار کریں. آپ کے بچے بولتے ہیں تو ان تقاریب میں بچوں کو نہ لایا کریں. توجہ اور گفتگو سے بندہ سمجھتا ہے، اتنا زیادہ انسان نہیں بولتا، بولنے کی ہر جگہ ہوتی ہے. اگر اب بھی کوئی خاتون بولے تو بڑی خاتون کو چاہیے انہیں خاموش کرائیں. ختم بخاری کی تقریب ہے. امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ نے صحیح بخاری کو مرتب فرما کر امت پر جو احسانات کیے ہیں، میں ان میں چند گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یوں تو اس کا نام صحیح بخاری ہے، لیکن یہ مختصر نام ہے. اگر اس کا تفصیلی نام دیکھیں تو الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہ و ایامہ. یہ صحیح بخاری کا مکمل نام ہے. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس کو تحریر فرمایا، اور یوسف فربری جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سب سے بڑے تلمیذ اعلیٰ ہیں، ان کے واسطے سے امت تک یہ کتاب آج تک پہنچی ہے. صحیح بخاری کو جب ہم پڑھتے ہیں تو صحیح بخاری میں ہمیں بنات اور بنین کا نصاب شروع میں وفاق کا علیحدہ تھا، آج کل ایک ہو گیا ہے. پہلے بنات کی آخری کتاب کتاب النکاح ہوتی ہے اور اس کی آخری روایت کو پڑھا جاتا ہے. آج کل بنین والا نصاب بھی بنات میں پڑھایا جاتا ہے، اور یہ کتاب التوحید کی آخری روایت کا درس دیا جاتا ہے. میں چاہوں گا میں آپ کی خدمت میں ان دونوں روایات پر بات کروں، جو سابقہ نصاب ہے اور جو موجودہ نصاب ہے، کیونکہ خواتین کی بہت سی باتیں وہاں بھی ہیں اور یہاں بھی ہیں. توجہ رکھنا، صحیح بخاری میں جلد نمبر 2 کتاب النکاح کی آخری روایت حضرت سیدہ کائنات اماں جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے ہے. اسی میں کتاب النکاح موجود ہے. اس کا باب امام بخاری نے قائم فرمایا ہے، باب قول الرجل لصاحبه هل عرستم الليلہ،
بطعن الرجل ابنته في الخاصره عند الاطاب امام بخاری عنوان لائے ہیں کیا کوئی آدمی اپنے گھر والوں سے اپنے دوست سے پوچھ سکتا ہے کہ آج آپ اپنے گھر والوں کے پاس گئے تھے نمبر دو کیا کوئی باپ اپنی بیٹی کو کسی موقع پر سزا دے سکتا ہے پھر اس پر امام بخاری بطور دلیل ایک حدیث پاک لائے وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم ان ابا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه عاتبني وجعل يطنني بيده في خاصره ولا يمنعني من التحرك الا مكان رسول الله ورسوله صلى الله عليه وسلم على فخذي اس روایت میں سیدہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ تیمم کے نزول کا واقعہ بتا رہی ہیں کہ ایک جنگ کے سفر میں ہم واپسی پر ہیں اور رات کو ایک جگہ آرام کے لیے پڑاؤ کیا ہے وہاں پر آرام کرنے لگے ہیں اتفاق سے میرا ہار گھوم گیا جب صبح لشکر کے کوچ کا وقت آیا تو میں نے اپنے ہار کی تلاش دیکھی تو نہ ملی تو اللہ کے رسول سے عرض کیا کہ میرا ہار گم گیا ہے آپ اس کے بارے میں کچھ کوشش فرما لیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بھیجا تو حضرات صحابہ کرام نے تلاش شروع کی فاقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی التماسا امام بخاری امام مسلم دونوں میں موجود ہے دونوں تعریف کرتے ہیں کہ حضور اسلام اس ہار کی تلاش کے لیے رک گئے اور صحابہ اکرام کو بھیجا اب وہ ہار مل نہیں رہا تھا تو ہار کہاں ہار کہاں ہار کہاں میں لیٹ ہونا شروع ہو گیا ٹائم تاخیر ہونا شروع ہو گئی حتیٰ کہ نماز صبح کے نکل جانے کا خطرہ پیدا ہوا تو سب لوگوں نے حضرت ابوبکر صدیق کو دیکھنا شروع کیا کہ آپ کی صاحبزادی کے ہار کی تلاش کی خاطر کہیں آج نماز نہ چلی جائے اور اگر نماز چلی گئی تو کیا کہیں گے کہ وضو کے لیے پانی یہاں نہیں ہے وضو کے لیے پانی اگلی منزل پہ ہے وہاں تک جانا ہے اس کی کوئی ترتیب حضرت صدیق اکبر کو غصہ آیا یہ خیمے میں داخل ہوئے حضرت ابوبکر صدیق جب خیمے میں آئے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ کائنات اما جان عائشہ رضی اللہ عنہ کی گود میں سر رکھ کے سو رہے تھے اما جان بیٹھی ہوئی تھی آپ کی اور میری ام المؤمنین ضرور ہے لیکن ابو بکر کی اس کے ساتھ بیٹی بھی تو ہے نا والد کا حق ہوتا ہے والد نے غصہ کرتے ہوئے کہا بیٹی تجھے اپنے ہار کو سنبھالنا نہیں آتا تھا آپ نے سنبھالا نہیں اپنی ریسپانسبلٹی اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کیا جس کی وجہ سے آج پورے لشکر کو تکلیف ہے اور سارا لشکر بیٹھا ہے آپ ہی کی وجہ سے آپ تھوڑا خیال کر دی ذمہ داری اپنی محسوس کر دی تو یہ وقت میں نے دیکھنا پڑتا اب نماز کا وقت نکل گیا تو ذمہ دار آپ بنو گی غصہ کرتے ہوئے یوں مسلی کے ساتھ زور سے کو چوکا لگایا اما جان فرماتی ہیں ولا یمنعنی من التحرک میں ہلی نہیں باوجود کہ یہ تو انہوں نے بیدی فی خاصرہ یہاں پر زور دے کر سزا دی مجھے کیوں نہیں ہلی ورقصہ علی فخذی الا مکان رسول اللہ حضور الاسلام کا سر میری گود کے تابع حضور کے آرام کی خاطر نہیں یہ بلاغت کے پرانا نصاب ہے کتاب النکاح کی آخری روایت ہے یہ امام بخاری روایت لائے ہیں میں ذرا اس میں سے دو چار باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں نمبر ایک امام بخاری روایت لائے ہیں اس روایت میں مسئلہ ایک ثابت ہے لیکن جو مین چپٹر ہیڈنگ عنوان ہے اس میں دعوے دو ہیں ایک دعویٰ یہ ہے کہ کیا کوئی آدمی اپنے دوست سے پوچھ سکتا ہے رات گھر والوں کے پاس گئے تھے نمبر دو باپ اپنی بیٹی کو سزا دے سکتا ہے تو امام بخاری نے باپ میں باتیں دو کی ہیں نیچے دلیل ایک لائے ہیں وجہ کیا ہے اس کی وجہ یہ ہے امام بخاری بتانا چاہتے ہیں ہر مسئلے کا حل حدیث نہیں بلکہ کچھ مسائل کا حل تو صحابہ کا اجماع بھی ہوتا ہے کچھ مسائل کا حل تو باقی معاملات بھی ہوتے ہیں تو اس لیے امام بخاری دعوے دو کر کے ایک روایت لائے تاکہ پتہ چلا امام بخاری رحمہ اللہ فقہا کو مانتے ہیں نمبر دو
حضرت امام بخاری نے یہ جو روایت لائی ہے سیدہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہ سے, اس سے اماں عائشہ کی شان تو ظاہر ہوتی ہے کہ ان کی معاملے پر سزا کا لمحہ آیا لیکن یہ ہلی نہیں ہے, انہوں نے اپنی جان کو محفوظ رکھا ہے حضرت رسول اللہ کے آرام کی خاطر. لیکن میرے دوستوں میں ایک سوال کرنے لگا ہوں, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے روکنے پر, حضرت رسول اللہ کے صحابہ کے روکنے پر تیمم کا حکم آ گیا کہ فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا, کسی ایسی جگہ ہو جاؤ جس جگہ تمہیں پانی میسر نہ آئے, اس جگہ اگر پانی نہ ملے تو مٹی سے تیمم کر لو, یہ وضو کے قائم مقام. لیکن میرا سوال اپنی جگہ ہے, میں پوچھ سکتا ہوں اما جان عائشہ کی گود میں حضور کا سر ہے, حضور علیہ السلام آرام فرما رہے ہیں, یہ اما کو بھی پتا ہے, ابو بکر کو بھی پتا ہے, تو ابو بکر صدیق نے پھر اما عائشہ کو کچوکا کیوں مارا, انہیں کیوں ہلایا؟ کیا صدیق کو نظر نہیں آتا میں انہیں ہلاؤں گا, یہ ہلے گی, جب یہ ہلے گی حضور کی نیند میں خلل آ جائے گا. اما تو نہیں ہلی لیکن ابو بکر صدیق بھی تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں, انہوں نے دھکا کیوں دیا؟ صدیق کو پیغمبر کے آرام کا منظر نہیں دکھتا؟ نانا بابا, صدیق تو حضرت رسول اللہ کے آرام کی خاطر غار ثور میں سانپ کے ڈنگ برداشت کر گیا ہے لیکن ہلا نہیں ہے کہ پیغمبر کی نیند میں خلل نہ آئے. یہی ابو بکر آج کیوں اپنی بیٹی کو سزا کے لیے کچوکا مار رہا ہے؟ اس نے تو غار ثور میں تن من دھن لگا کر حضور پاک کو وہاں سے بچایا تھا, آرام کا خیال کیا تھا, آج ابو بکر نے کیوں نہیں دیکھا؟ مانسہرا کے غیرت مند دوستوں, اس کی وجہ سنتے جائیے, توجہ رکھنا, اس کی ایک ہی وجہ ہے, ابو بکر صدیق نے اپنی بیٹی کی تربیت کی تھی, ابو بکر صدیق کی گود میں اما عائشہ پل کر جمع ہوئی ہے, صدیق اکبر کے سینے پہ کھیل کے اما عائشہ بڑی ہوئی ہے, امی بیٹی ہیں ابو بکر صدیق کی, ابو بکر والد ہیں حضرت اما جان عائشہ کے, حضرت ابو بکر کو پتا تھا میری بیٹی کے علم میں ہے کہ اس کے باپ نے ڈنگ پہ ڈنگ سہا ہے لیکن پیغمبر کا آرام خراب نہیں ہونے دیا, اسے پتا ہے اس کے باپ نے تکلیف برداشت کی ہے, حضور پاک کو تکلیف نہیں آنے دی, آج میں اگر اس کی بھول پہ اسے سزا دوں گا یہ بھی سہ جائے گی, حضور کا آرام خلل نہیں دے گی. اسے پتا تھا حج بھی کوئی چیز ہوتی ہے, ناز بھی کوئی چیز ہوتی ہے, تعلق بھی کوئی چیز ہوتا ہے, اس بنیاد پہ اما جان عائشہ صدیقہ کے ساتھ صدیق اکبر کے معاملہ ہے. یہ بنات کا پرانا نصاب اور بنات کے جو نیا نصاب کی یہ حدیث پاک آخری جو آج ہم یہاں پڑھیں گے, اس کے متعلق دو چار پانچ باتیں ذہن میں رکھنا. صحیح بخاری امام بخاری نے مرتب فرمائی ہے بڑی بڑی حدیثوں کو سامنے رکھ کر, احادیث کی احکام کو مد نظر رکھ کر امام بخاری نے صحیح بخاری مرتب کی ہے. میرے دوستو توجہ رکھنا, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری میں ترتیب احادیث کو رکھا ہے, مثلا کیسے؟ یاد رکھنا, جب بندہ کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اس کام کے لیے پہلے دل کا ارادہ ہوتا ہے, دل کا ارادہ یہ نیت ہوتی ہے, اس نیت کے بعد عمل وجود میں آتا ہے. تو امام بخاری نے بھی صحیح بخاری مرتب فرمائی ہے اور صحیح بخاری میں سب سے پہلی حدیث حضرت عمر فاروق کے واسطے سے جس کا نام حدیث مسلسل بالمنبر ہے, یہ روایت بھی نیت کی لائے ہیں, انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله ورسوله فهجرته الى الله ورسوله ومن كانت هجرته الى دنيا يصيبها او امرأة ينكحها فهجرته الى ما هاجر اليه. امام بخاری یہ روایت لائے ہیں, ایک شخص کا واقعہ ہے, وہ مکہ المکرمہ میں ہے اور اس شخص نے مدینہ منورہ ہجرت کرنی ہے اور اس کے ذہن میں ہے کہ مدینہ طیبہ میں جس خاتون سے میرا بیاہ ہونا ہے, نکاح ہونا ہے, وہ بھی مدینہ میں ہے, چلو میں
में चला जाओ, शादी कर लोगा, हिजरत का सवाब भी मिलेगा। वो शख्स आया है इस खातून के पास, निकाह की तकरीब मुरक्कब, निकाह की तकरीब मुनक्कद हुई है। ये उम्मे कैस औरत उस शख्स की बीवी बन गई है। जब अल्लाह के रसूल के सामने बात आई है तो उसे पाक ने फरमाया, आपने तो नीयत शादी की थी, आपने तो हिजरत की नीयत गोया की भी नहीं है। जो नीयत आपने की है वो नीयत मिलेगी, क्योंकि इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमल का मदार नीयत पे है। वइन्नमा लिमरिइन मा नवा, जो आदमी नीयत करेगा उसे वही मिलेगा। फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, अगर हिजरत करे अल्लाह अल्लाह के रसूल की खुशनूदी की खातिर, फहिजरतुहु इलल्लाहि व रसूलिही, हिजरत अल्लाह अल्लाह के रसूल की शुमार होगी। फमन कानत हिजरतुहु इला दुनिया, कोई दुनिया के लिए सफर करेगा, अभी बना तो यंती हुआ और या तसव वजूहा, या किसी खातून के निकाह के लिए और उससे शादी के लिए वो सफर करेगा, फहिजरतुहु इला मा हाजर इलैही, उसकी हिजरत उसी तरफ शुमार की जाएगी। इमाम बुखारी ने पहली रिवायत लाई है बताने के लिए कि जैसी नीयत वैसे मुराद, जो आपकी नीयत होगी वही आपकी मुराद होगी। पहली रिवायत नीयत की लेकर आए, क्यों? याद रखना हदीस पाक में है, नीयतुल मुमिन खैरु मिन अमलिही, बाज़ औक़ात नीयत मुमिन के अमल से भी बेहतर हो जाती है। क्या मतलब? मैं यहां बैठ के कहता हूं मुझे अल्लाह के रास्ते में पैसे खर्च करने चाहिए, मैंने सिर्फ नीयत की है, और एक बंदे ने पैसे अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दिए, तो खर्च करने वाला ज्यादा बेहतर है ना, उसने तो अमल किया, मैंने तो खाली नीयत की है। अलग हदीस पाक में मोमिन की नीयत दूसरे के अमल से बाज़ औक़ात बेहतर हो जाती है, तो फिर ये नीयत अमल से बेहतर कैसे हुई? यहाँ पर भी एक नुक्ता पिन्हा है, वो ये है कि नीयत दिल में होती है, जिस पर नजर अल्लाह की होती है। अमल बंदे का जिस्म से होता है, जिस पे नजर अल्लाह के साथ मखलूक की भी होती है। जहां नजर मखलूक की हो वहां रियाकारी का एहतमाल है, जहां नजर अल्लाह की हो वहां रियाकारी नहीं रिजाए खुदाबंदी होती है। इसलिए नियत में रिया नहीं है, तो नियत अमल से भी बाज़ औक़ात बढ़ गई। तो इमाम बुखारी पहले नियत की रिवायत लाए बताने समझाने सुनाने के लिए कि अगर नियत ठीक तो अमल ठीक, नियत खराब तो अमाल का मामला बदल जाएगा। इसलिए नियत और इरादे को ठीक रखना चाहिए। और इमाम बुखारी सही बुखारी का आखिरी जो चैप्टर है, जिसको किताब तौहीद व रद्द अल जहमिया कहते हैं, इसका ये बाब नंबर 93 लाए हैं इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। ये इसमें एक हदीस पाक को लाकर इसमें कई मसाइल समझाए हैं। जब इमाम बुखारी ने पहली हदीस जिक्र की है वो हदीस नियत की है, और आखिरी हदीस जिक्र की है वो अल्लाह पाक की रजा की खातिर है, तो इसमें एक चीज बताई है कि जो लफ्ज तो बहुत थोड़े होंगे, उसकी नीयत अच्छी होगी तो उसका सवाब बहुत बढ़ जाएगा। एक मुआफ़कत तो ये, एक मुआफ़कत एक और भी है, वो क्या है? वो ये कि इमाम बुखारी जब सही बुखारी मुरत्तब करने लगे तो पहली रिवायत जिससे लाए वो रावी कहाँ का है, और जिस पर इस रिवायत को खत्म किया है वो रावी कहाँ का है। इमाम बुखारी पहली रिवायत लाए वो भी قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الانصاري انه سمع حكمه بن المقاص ان پوری حلو تو بند جاری ہے۔ امام بخاری پہلا راوی حمیدی لائے، حمیدی امام بخاری کے استاد ہیں، اور حمیدی کہاں کے رہنے والے؟ یہ مکہ المکرمہ کے رہنے والے ہیں۔ اور عنوان کیا ہے؟ امام بخاری رحمۃ اللہ نے اس پر عنوان قائم فرمایا ہے، کیا ہے؟ باب کیف کان وضو الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک پر وحی کی ابتدا کیسے ہوئی، پھر یہ روایتیں لائے۔ اور جو امام بخاری آخری امتی راوی لائے ہیں وہ حضرت ابو ہریرہ ہیں، روایت حدیث کی آخری راوی۔ حضرت ابو ہریرہ کہاں کے ہیں؟ مدنی۔ حضرت ابو ہریرہ مدینہ کے ہیں، جنت المقیم میں حضرت ابو ہریرہ کی قبر آج بھی موجود ہے۔ اللہ آپ تمام دوستوں کو مدینہ منورہ لے جائے، اللہ آپ کی برکت سے ہمیں ملے۔ مدینہ طیبہ میں حضرت ابو ہریرہ کی جنت البقیع میں قبر موجود۔ میں لگے آپ سے جملہ کہہ دوں، آپ حضرات جاتے تو رہتے ہوں گے، ایک بات مجھ سے بھی لے لینا، میرا الحمدللہ رب کے کرم سے کئی بار بلکہ بار بار سفر ہوئے ہیں۔ میں نے اس سفر میں جو اپنے ہاں ایک بہتری کا اندازہ لگایا ہے وہ یہ ہے کہ صحابہ کرام کی کئی قبریں جنت البقیع جنت المعلیٰ میں موجود ہیں، تو کوشش کرنی چاہیے ہم لوگ ان کے لیے بھی ہدیہ لے کر جب یہاں سے جاتے ہیں
दुरूद पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ पढ़ के ले जाते हैं कि हुज़ूर के रोज़े पे पेश करेंगे, अल्लाह के रसूल उसको सिमात फरमाएंगे और मुसलमान को जवाब अता फरमाएंगे। बड़ी खुशकिस्मती की बात है, अल्लाह हर मुसलमान को यह सआदत अता फरमाए। इसके साथ साथ हजरत अबू बकर के लिए भी कुछ पढ़ के ले जाए वो भी साथ, हजरत उमर के लिए भी कुछ पढ़ के ले जाए वो भी साथ, और जन्नतुल बकी में जब आप ज़ियारत के लिए जाएंगे, क्योंकि मदीने की चार ज़ियारतें मसनून हैं, नंबर एक कुबा, नंबर दो रोज़े नबविया, नंबर तीन जन्नतुल बकी, नंबर चार हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये सात चारों ज़ियारतें ये बुनियादी हैं। तो जब आप जन्नतुल बकी जाएंगे, आपके और हमारी नौ इस्लामी अम्मा जान वहाँ मसनून हैं, सात कमरे जुड़ी हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हरम, हुज़ूर के अज़वाजे मुतहरात, तो वहाँ उनके लिए कुछ पढ़ के ले जाए। हुज़ूरे पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास मौजूद हैं, इनके लिए भी ले जाए। आप इस्लाम के सहाबा में हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हु कब्र मौजूद है, सैयदा कायनात अम्मा फातिमा कब्र मौजूद है, रसूलुल्लाह की चारों बेटियों की कब्र मौजूद है, तो इनके लिए भी ले जाएगा। और एक रिवायत के मुताबिक हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु का सर मुबारक जो इन जालिमों ने मैदान करबला में जुदा किया था जिस्म से, वो यजीद के दरबार से होते हुए इमाम ज़ैनुल आबिदीन साहब लाए और जन्नतुल बकी में अम्मा जान फातिमतुज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह अन्हा के कदमों में दफन कर दिए। ये भी रिवायत आपको जिल्द नंबर 8 इमाम इब्न कसीर की अल बिदाया व निहाया जो उसका सन 49 हिजरी की किताब आपको मिल जाएगी। इमाम मौजूद इन सब के लिए पढ़ के ले जाया गया। हज़रत अबू हुरैरा पे बात आई, ये मदनी है इनके लिए ले, इसका एक फायदा है, मैंने तो फायदा अपनी आंखों से ऐसा देखा जैसे चढ़ते सूरज पे यकीन है। आप इन सहाबाए किराम इन आले बैत उज़ाम की कब्रों पे जाएं और इनके लिए भी पढ़ पढ़ के कुरान करीम आपके पास हो, दुरूद पाक आपके पास हो, नवाफिल का ज़खीरा हो, इनको एक एक की कब्र पे बारी बारी हदिया करते जाएं, अल्लाह की कसम इन सब का फैज अल्लाह आपको अता फरमाएगा और बाकी अता फरमाएगा। मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं बाकी कहीं जाऊँ ना जाऊँ, इन जगहों पर ज़रूर जाऊँ, और खसूसन दो तीन चार कबूर और होती हैं, मसलन हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की कब्र, यार हदीस पाक का शायद कोई सफ़र खाली होगा आले बिन अब्बास से, ताइफ में मौजूद है जामे अब्दुल्ला बिन अब्बास वहाँ मौजूद है, अल्लाह आप सब दोस्तों को ले जाए। मैं ताइफ में हज़रत बिन अब्बास की कब्र में अब्दुल्ला कई बार गया और इसी तरह पढ़ के हदिया किया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र ये मक्का मुकर्रमा में हय्यु शुहदा में मौजूद है, जन्नतुल मौला से हट के है महल्ला शुहदा, वहां जाए। और इसी उनवान पे एक बात करूं फिर मैं इस बात पे बात करूंगा, एक ऐसी बात आपको सुनाने लगा हूं शायद आपने पहले सुनी हो, इसका एहतमाम जरूर करना, तवज्जो रखना, मेरी आंखों में आंखें डाले, मैंने आपको एक नुक्ता देना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 11 बीवियां हैं, 9 की कब्रें तो है मदीना मुनव्वरा में, अम्मा जान खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा की अकेली कब्र है अपने बेटे के साथ जन्नतुल मुअल्ला में मक्का मुकर्रमा में, और एक हुज़ूर पाक की बीवी है जिनकी कब्र इनके अपने घर में है, क्यों इत्तेफाक जिस जगह इनकी शादी हुई उसी जगह से रुखसती हुई मदीना गई और वापस अपने महके आई हुई उसी जगह से इनकी वफात हुई, तो वहीं कब्र बनी। उम्मुल मुमिनीन कौन है? हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा की खाला है, सैयदाए कायनात हज़रत मैमूना बिन्त हारिस रज़ी अल्लाह अन्हा, ये खातून है, इनकी कब्र मुबारक कहाँ है? ये मस्जिद हराम से जब बाहर निकल के मस्जिद अम्मा जान आयशा में जाते हैं एहराम बांधने के लिए, ये तन्हाई में, इससे सिर्फ 16 किलोमीटर आगे जाए तो आपको वादी सरफ मिलेगा, बिल्कुल रोड के ऊपर ये जद्दा करोड़ है मक्का मुकर्रमा से, दरलबे सड़क, ये गाड़ी रोके और ये जगह है हजरत मैमूना की कब्र, अल्लाह आपको ले जाए तो जरूर इनकी कब्र पे फातिहा पढ़ाऊंगा, मैं तो बड़े एहतमाम से जाता हूँ, इसकी वजह मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूँ। कायद मिल्लत इस्लामिया मौला फजल रहमान दामत बरकातहू के साथ कोरोना से एक साल पहले के जो मैं उमरे के सफर में मदीना मुनव्वरा इकट्ठे थे, तो मैंने हजरत कायद मोहतरम को भी ये बात सुनाई, तो मुझे फरमाया मुझे मालूम है बेटा मेरी भी कोशिश होती है बाई रोड जाऊँ तो मैं जरूर कब्र पे हाजिर हूँ। वो बात क्या है, इमाम अल-हुदा शेख अल-तफ़सीर हज़रत मौलाना अहमद लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह इनकी कब्र पे करोड़ों अरबों रहमतें नाज़िल फरमाएं, हज़रत लाहौरी जब तशरीफ ले गए ना और अम्मा जान हज़रत मैमूना की कब्र पे मुराक़िब हुए, मुराक़बा फरमाया ना, तो उसके बाद पूछे तो मग़मूम भी थे और खुश भी थे, गम की कैफियत भी चेहरे पर थी, मुरीदीन ने पूछा हज़रत, कहा अम्मा ने डांट पिलाई,
गुस्से का इजहार फरमाया। कहा मेरी उस महक के पास जाते हो ना जो अपने बेटे के साथ दफन है जन्नतुल मुअल्ला में, और मेरी उन बहनों के पास भी जाते हो जिनकी नौ कब्रें इकट्ठी है जन्नतुल बकी में, मैं अकेली हूँ मेरे पास नहीं आते, ये मेरे बेटे हैं। मैंने हजरत मौला खिदमत में इसके तो मौला फरमाने लगे जी बिल्कुल, मैं जब बायरोड जाऊँगा मदीना मनोरा से मक्का मुअज्जमा से जरूर जाऊँगा। उसी सफर में हजरत बायरोड गए थे और यहाँ पर रुके, तो कोशिश करें आप यहाँ रुके, इन बुजुर्गों की कब्र पर फातिहा से खुदा की कसम आपका फैज खुलेगा। जो किताब समझ ना आए मैं अपने तालिबात से कह रहा हूँ, अपने तालिब इलम भाइयों से कह रहा हूँ, उसके आहले हक मुसन्निफ को आप हदिया आमाल कर दें, अल्लाह उस किताब के उलूम आपके खोल दें। मैं बड़े अरसे से तखस्सुस फिल इफ्ता में सबक पढ़ा रहा हूँ, 12-15 साल हो गए, लेकिन मैंने मबसूत को एक दफा हल नहीं किया था मुकम्मल। इमाम सरफ़ रहमतुल्लाह की मुकम्मल 30 जिल्दों की मबसूत है, मुकम्मल हल करके खुलासा निकालने की मुझे इत्तेफाक की जो है ना ये लम्हा लक मुयसर आया था। एक बार ऐसा हुआ कि मुझे मबसूत पर मकाला लिखना था और मुस्तकिल उसके खुलासे लिखने थे, तो कम अज कम और नहीं तो 30-32 मकाम से, और मेरे जहन में मबसूत मुकम्मल नहीं थी जो मैंने मुस्तकिल उस पर बिल इस्तिक्सा मुताला नहीं किया था। ये इमाम अबू बकर सरफ़ी रहमतुल्लाह अलैह जब औस जंद के कुएं में गिरफ्तार हो गए थे ना, तो शागिर्द ऊपर बैठे होते कुएं से गुजरते हुए ये नीचे से इमला कराते और वो इसको किताब की शक्ल में लिखते लिखते 30 जिल्दों में अहनाफ की कानूनी फिक्र का एक बहुत बड़ा मखद है। तो मेरे पास और टाइम नहीं था, मैंने यही नुस्खा सुनाया, मैंने दो रकात नमाज नफल सलातुल हाजत अल्लाह से पढ़ी और उसका सवाब इमाम सरफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को भेजा, जो पढ़े हुए तिलावत थी आयात थे वज़ाइफ थे ये उनको भेजा। मैं सही बुखारी के सामने बात कर रहा हूँ, मैं झूठ बोलूँ तो अल्लाह मदद खींच लेगा, मेरी माएँ मैंने भी सुने और आप भी सुनो, मैंने ऐसे मकसूद को हल करके उसका खुलासा लिखा है जैसे मेरे रोज के मुताले की किताब, अल्लाह ऐसे फैसला ना। तो ये हज़रत अबू हुरैरा है इस सही बुखारी की आखिरी रावी, अल्लाह इनकी कब्र पर आपको ले जाए, ना ले जाए तो यहाँ से ज़रूर पढ़ो, खुसूसन दौरे हदीस वाले और दौरे हदीस वालियों को तो ज्यादा एहतमाम चाहिए। अब तवज्जो को जो बात करने लगे, मैंने कहा इमाम बुखारी ने जो पहला बाब कायम किया है वो है वही कैसे हुजूर पर आती थी। पहला रावी मक्के का लाए हैं हुमैदी और आखिरी रावी मदीने का लाए हैं हजरत अबू हुरैरा। क्या मतलब? वो मक्की है ये मदनी है, वो पहला रावी ये आखिरी रावी, बताने के लिए कि जो मैंने कहा था वही शुरू कैसे हुई वो मक्के से हुई, वही खत्म कैसे हुई वो मदीने में। अच्छा एक बात मजीद है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे अल्लाह रब्बुल इज्जत को दो नाम बहुत अच्छे लगते हैं, अहम्मुल अस्माई इलल्लाह अब्दुल्लाह व अब्दुर्रहमान, सुनन नबी दाऊद की रिवायत। अल्लाह को दो नाम बहुत पसंद है, एक नाम अब्दुल्लाह है और एक नाम अब्दुर्रहमान है। इमाम बुखारी ने इस हदीस पर भी अमल किया, इसे छोड़ा नहीं है। सही बुखारी शुरू की है पहला रावी हुमैदी है, हाशिए में बैन सुतून इसका नाम देखे हुआ अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर अल मक्की, उनका नाम अब्दुल्लाह है, और सही बुखारी खत्म फरमाइए आखिरी रावी हजरत अबू हुरैरा है, तो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला सलाम अब्दुर्रहमान है, अब्दुर्रहमान बिन सफर। तो इमाम बुखारी ने बुखारी शुरू फरमाई है तो भी अल्लाह के पसंदीदा नाम पे, खत्म फरमाइए तो भी अल्लाह के पसंदीदा नाम पे। और एक मुआफ़कत मज़ीद भी है, वो क्या है? अकीदा ख़त्म नबूवत का इजहार है, हमारे पाक पैगंबर आखिरी नबी है, इनके बाद कोई नया नबी पैदा नहीं, सब कहते कोई नया नबी पैदा नहीं होगा, ये हमारा ईमान और अकीदा है। इस पर तो कोई सील ऑफ द न्यू प्रॉफिट ऑफ आफ्टर इंसान हुजूर के बाद नए नबूवत के दरवाजे को बंद कर दिया गया, कोई नया नबी पैदा नहीं होना। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की खत्म नबूवत के दलायल तो कुरान में भी है हदीस में भी है, बाकी दलायल छोड़िए इस अरमान पे बात ले लेते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम का नाम नामी मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद का माना अल्लज़ी वुजूदु मिनफी सिफातुल महमूदतु कुल्लुहा, जिसमें तमाम अच्छाइयां जमा हो, तारीफ वाला नाम मोहम्मद है और तारीफ का महल इब्तिदा नहीं है इंतहा है, तारीफ का वक्त शुरू नहीं है आखिर है, तारीफ होती आखिर है। मैं यहाँ से उठ के जाऊँगा ना, मैं मौलाना के इदारे का जामिया खंसा लिबनातुल इस्लाम की तारीफ करते हुए मैं बहुत अच्छा पाऊँगा, बहुत अच्छी जगह थी। क्यों?
आखिर में तारीफ होती है। खाना खाते हैं तो आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अतअमना पढ़ते हैं, हालांकि पहले अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़ते, पहले बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। क्यों? अब आखिर आ गई है। नींद से उठते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी आयाना हम आखिर में पढ़ते हैं, क्योंकि अब नींद खत्म हो गई है। शुरू में तो अल्लाह बिस्मे कब हो तुम आया। तो ये हुजूर का नाम मोहम्मद तारीफ वाला, तो तारीफ आखिर में होती है। इसीलिए अल्लाह ने हुजूर को उम्मत दी है, उम्मत का नाम है उम्मत हम्मादून, तारीफ वाली। हुजूर पाक पर किताब उतारी अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसका मतलब जो किताब उतर रही है तारीफ वाली आखिर में भी की है। और कयामत में हुजूर पाक की उम्मत के उम्मत की क्यादत के लिए जो परचम हुजूर को मिलेगा, जिससे हुजूर उम्मत की क्यादत करेंगे, उस परचम का नाम होगा लिवाउल हम्द, तारीफ का परचम। और जो मकाम रसूलुल्लाह को जन्नत में मैसर होगा वह असमा मकाम महमूदा, वो मकाम मकाम महमूद होगा, हम तारीफ वाला। तो इमाम बुखारी ने इसकी इत्तेबा में जो हदीस पाक का पहला रावी लाए हैं सही बुखारी की, वो हमेदी हैं, और जो आखिरी रिवायत का पहला रावी लाए हैं वो अहमद इब्न अश्ताब है, वहां भी मादा हमद है, यहां भी मादा हमद है, क्योंकि कुरान करीम में है लहुल हमद फिल औला वल आखरा, हम शुरू में भी हम आखिर में भी। तो इमाम बुखारी ने इब्तिदा भी हमद से की है, इंतहा भी हमद से की है। और मेरे दोस्तों हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने सही बुखारी को जो शुरू फरमाया है ये हमैदी है, और हमैदी शागिर्द है इमाम अब्दुल रज्जाक इब्न हम्माम सुनाई के, ये अब्दुल रज्जाक इब्न हम्माम सुनाई शागिर्द है इमाम आजम अबू हनीफा के। गोया इमाम बुखारी ने सही बुखारी को शुरू किया अपने अकाबिर इमाम बुखारी के पोते शागिर्द के नाम से। इमाम बुखारी अपने अकाबिर के इस तरह इज्जत और एहतराम बजा लाते हैं। इमाम बुखारी की पैदाइश है 194 हिजरी, इमाम अबू हनीफा की वफात है 150 हिजरी। इमाम अबू हनीफा के दुनिया से जाने के निसफ सदी बाद इमाम बुखारी पैदा हो रहे हैं, 44-45 साल का जमाना गुजर रहा है। तो इमाम बुखारी तो अपने अकाबिर की कदर करने वाले हैं। आजकल लोग कुछ लोगों को खाम खा की आदत होती है, वो सही बुखारी की कोई बात उठाकर कहते हैं ये इमाम अबू हनीफा के खिलाफ इमाम बुखारी ने कहा है। डूब मरना चाहिए चुल्लू भर पानी लेकर, ये पानी तो बहुत ज्यादा, झकड़े में पानी लेकर डूब मरना चाहिए। आप लोग अपने बड़ों के गुस्ताख होंगे, इमाम बुखारी अपने अकाबर का गुस्ताख नहीं है। एक अकल से पैदल बंदे ने मुझे कहा इमाम बुखारी का इमाम अबू हनीफा से इख्तलाफ था, मैंने कहा कोई सबूत भी है? कहते है तो बिस्मिल्लाह आज तक तो हमें नहीं मिला, जैसे झंझे के सर पे बाल नहीं मिलते, इसको सबूत ही नहीं मिलता, तुझे मिलता तो सिखा। कहते पूरी सही बुखारी में इमाम अबू हनीफा का नाम नहीं लिया इमाम बुखारी ने, ये दलील है कि ताल्लुक होता तो नाम तो लेते। मैंने कहा बस फायर हो गया बात पूरी। जी पूरी। एक सवाल मैं पूछता हूँ जरा जिगर थाम के बैठा बाबाई बारी है। जी बोलिए। मैंने कहा मुझे बताओ इमाम बुखारी किस इमाम के मुकल्लद है चारों इमामों का? कहने लगा इमाम बुखारी तो इमाम शाफी के मुकल्लद है, तबकात शाफिया में इनका जिक्र है। तो मैंने कहा इमाम शाफी को इमाम बुखारी अपना इमाम मानते हैं? कहते जी इमाम मानते हैं। मैंने कहा सही बुखारी में इमाम शाफी का नाम दिखा दे, मैं तेरा हाथ जोड़ लूंगा, तो इमाम शाफी का नाम दिखा दे। वह भी काल हफ्तरा मोहम्मद इदरीस शाफी तू दिखा दे, मैं तेरा हाथ जो मिलूंगा। इमाम बुखारी ने तो फिर अपने इमाम का जिक्र भी नहीं किया। इमाम बुखारी छोड़िए इमाम मुस्लिम मुकल्लद इमाम बुखारी इमाम शाफी के, उन्होंने भी सही मुस्लिम में इमाम शाफी का नाम नहीं लिया, तो फिर वजह? अब जवाब आपके पास नहीं हो, अब जवाब अहले हक देंगे। हम कहते हैं उसकी वजह यह है कि इमाम बुखारी ने उन अइम्मा हुदा को छेड़ा ही नहीं है जिन्होंने दीन और दुनिया की भलाई के लिए लोगों पर एहसान किए हैं, उन बुजुर्गों की बात बुजुर्गों तक रखी है, अपने दौर के रावियों का जिक्र किया। वो तो बड़ों पर एतमाद वाला मिजाज लेकर आए थे, इसका यह मतलब कि बल फलां का नाम नहीं लिया। भाई अगर मैं किसी का नाम नहीं ले रहा तो अपने उस्ताद का नाम भी नहीं ले रहा, इसका क्या मतलब? दोनों को मुखालिफ हूं। सुभानअल्लाह वबिहम्दिही सुभानअल्लाह अज़ीम। तो जी कौल बिमाला यरज़ा बिही क़ायलू है। इस सही बुखारी में एक बात ऐसी नहीं है जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह इमाम हनीफा के खिलाफ है। ये जो लोग कहते हैं ना किताबुल हियल में क़ाल बाज़ुन नास से मुराद इमाम आज़म व हनीफा है, इसके 20वें जवाब उमदतुल क़ारी में लिखे हुए मौजूद है, आप देख लेना। इमाम बदरुद्दीन ऐनी अल-मुतवफ़ा 855 हिजरी ने जो सही बुखारी की शरह उमदतुल क़ारी लिखी है, जरा इसको भी सामने रखें।
कि वो कौन से मदद वालों पर आते, लोगों ने इमाम हनीफा से जोड़ लिया। मेरी माए मैंने खुसूसन मुतालिबात तवज्जो करे, इस पर कोई इमाम साहब का मसला नहीं है, उसके तो मसाइल में, उसके मसाइल में तो कोई और मुराद मौजूद है। और मैं एक बात मजीद समझाने के लिए कहता हूं, तवज्जो रखना, हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तो अहनाफ के कदरदान नजर आते हैं, वो अहनाफ के मुखालिफ नहीं है। वो बुखारी शुरू करते हैं इमाम अबू हनीफा के छोटे शागिर्द से, क्यों, इमाम साहब के शागिर्द के शागिर्द से, और इमाम बुखारी सही बुखारी को खत्म करवाते हैं। وبه قال حدثنا احمد بن اشقاق قال محمد بن فضيل عن عمارة بن القاقع عن ابي زرعة عن ابي هريرة, ये जो चार रावी हैं, अहमद बिन अशकाब है, मोहम्मद बिन फुज़ैल है, उमर बिन काका है, अबू ज़रा हरीम है, ये चारों कौन है? इमाम किरमानी ने हाशिया किरमानी अल कवाकिब उद्दरारी की 25वीं जिल्द आखिरी जिल्द में जगह पे लिखा है अरबातुल कुल्लुहुम कूफियून, ये चारों इमाम हनीफा के शहर के मुहद्दिस हैं। इमाम साहब कोई मुखालिफ नहीं है, इमाम साहब का इमाम बुखारी, वो तो अपने अकाबर पर एतमाद वालों के इजाज़ रखते हैं। मेरे दोस्तों मैं एक जुमला मजीद समझाता हूँ, हमारे दोस्त सही बुखारी की शरह अपने अकाबर से देखे ना तो बात बनती नजर आ रही है। हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, अल्लाह रास्ते वाले, अल्लाह इसकी कब्र पे करोड़ों और कुरान से नाज़िल फरमाए, फतुल बारी के मुअल्लिफ, लेकिन वो फुकहाए अहनाफ में नहीं है, फुकहाए शवाफे में। इमाम बदरुद्दीन ऐनी उन्हीं के जमाने के हैं, ये फुकहाए अहनाफ के, इन्होंने भी उन्हीं के तरह 18 जिल्दों में सही बुखारी की शरह उनको तुर्कारी लिखी। और इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह का तो बहुत बड़ा मकाम है, उसको भी तो साथ देख लिया जाए तो एक ही जवाब मौजूद होते हैं। और मैं एक बात मजीद समझाने के लिए आपकी खिदमत में कहता हूँ, इमाम बुखारी ने जिन असातिज़ा से पढ़ा है उनमें हनफी उस्ताद चोटी के उस्ताद हैं। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने मक्का मुकरमा में पढ़ा है अबू अब्दुलरहमान अल-मुगरी से, इमाम बुखारी का उस्ताद है, इमाम हनीफा का शागिर्द है। इमाम बुखारी ने पढ़ा है मदीना मुनव्वरा में इमाम अबू कबीर से, इमाम बुखारी के उस्ताद है, इमाम हनीफा के शागिर्द हैं। इमाम बुखारी ने कूफा में जाकर पढ़ा फजल इब्न दुकैन से, इमाम बुखारी के उस्ताद है, इमाम हनीफा के शागिर्द हैं। इमाम बुखारी ने इस तरह बसरा में जाकर पढ़ा मक्की इब्न इब्राहिम से, ये उस्ताद है इमाम बुखारी की, इमाम हनीफा के शागिर्द हैं। इमाम बुखारी ने जाकर पढ़ा ज़ियाद इब्न मखलद अदवास इब्न नबील से, ये इमाम बुखारी के उस्ताद है, इमाम हनीफा के शागिर्द हैं। इमाम बुखारी ने इमाम हनीफा के शागिर्दों से पढ़ा, बल्कि हाफिज इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फतुल बारी के मुकद्दमे हदीस सारी में लिखा है कि इमाम बुखारी फरमाते हैं कि सबसे पहले मैंने हदीस की किताब पढ़ी है वो जामे ले अब्दुल्लाह इब्न मुबारक है, और अब्दुल्लाह बिन मुबारक कौन है? लौला अन्नल्लाह बि अबी हनीफा व सुफयान लकुंत बिदअया, तारीख बगदाद में लिखा है। अब्दुल्लाह बिन मुबारक फरमाते थे अगर मुझे मेरे इमाम इमाम अबू हनीफा मेरे उस्ताद मेरी तरबियत न करते तो मैं बिदअई होता। अब्दुल्लाह बिन मुबारक अमीर मुमिनीन फी हदीस, आप मारे फुस्तुना हजरत बिनोरी की उठाइए, हुआ अमीर मुमिनीन फी हदीस अब्दुल्लाह बिन मुबारक। तो इमाम बुखारी पहले उसकी किताब पढ़ रहे हैं, इमाम सबका शागिर्द है। हम खास ऐसे हमने दूसरों के मामलात को सामने रख के इमाम साहब और इमाम बुखारी को एक दूसरे के सामने ठहरा दिए, ऐसा कोई मामला नहीं। अपने बड़ों का मुखालिफ इमाम बुखारी नहीं है, ये किसी और की बीमारी है जो उसके घर जाने इमाम बुखारी के गले नहीं पड़ती। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तो अपने अकाबर के कदरदान है, बल्कि बाज रिवायात ऐसी हैं जिसमें अहनाफ की खुले तौर पर मौकफ की ताई है, खुले तौर पर अल्फाज औरा इसके तहत इमाम बुखारी की रिवायत नहीं है, वही मौकफ अहनाफ का। कई मौके मौजूद है हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह लेकर आते हैं, लेकिन लोग झूठ बोलते हैं। जिनको बुखारी के नाम से बुखार आता है ना, वो कहते हैं ना बे इश्क़े मोहम्मद जो पढ़ता है बुखारी, बुखार उसको आता है, बुखारी नहीं आती। क्यों ने एतराज कर करके खाम खास मामला खराब किया हुआ है, वरना इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तो बिल्कुल सीधे साधे इंसान है, जिसमें कोई बोझ अपने अकाबर वाली की बात नहीं है। ये आखिरी बाब है किताब तौहीद का, इसके दो नाम है, एक है किताब तौहीद अल्लाह की वहदानियत, दूसरा नाम है अर्रद्द अलल जहमिया। अर्रद्द अलल जहमिया का माना उस जमाने के फिरका बारियत का एक ग्रुप था जहमी, वो अहले सुन्नत वल जमात के अकायद और मसाइल का मुखालिफ था। इमाम बुखारी अहले सुन्नत वल जमात के तर्जुमान थे, तो इन्होंने सही बुखारी खत्म करते करते उनकी तर्दीद करके कहा कि अर्रद्द अलल जहमिया, ये जहमी लोग गलत हैं, अहले सुन्नत वल जमात ठीक है। आज कोई औलिम ये बात करे ना तो दूसरे कहते हैं कि वो बात करें जिससे सब राजी रहे, मनफी बात न करें।
मैं एक जगह सरकारी तकरीब में गुफ्तगू के लिए गया तो मुझे वहां एक ऑफिसर ने कहा, बड़े लेवल पे गुफ्तगू वो करनी चाहिए, हमें थोड़ी पूरी तकरीब दे रहे थे जब एक एक बारी है, गुफ्तगू वो करनी चाहिए जिससे सब राजी हो। तो मैंने अपने स्पीच में एक सवाल पूछा, मैंने कहा मौलवी को आप दुकान से उठा के नहीं लाए, मार्केट से नहीं लाए, मौलवी को लाए मदरसे से, और मदरसे में नबी की मीरास इल्म होता है, तो मौलवी नबी का वारिस है। मुझे इस धरती पे एक नबी दिखा दे जिससे सब राजी हो, फिर मैं मौलवी भी दिखा दूंगा जिससे सब राजी। आप मुझे एक नबी की निशानदेही फरमा, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हजरत ईसा हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे एक नबी की निशानदेही कर दे जिससे सब राजी। हजरत आदम से सब राजी थे, अब आप मस्तकबर व कान मिन अल काफिरीन, थोड़ा आगे चले, नुह अलैहिस्सलाम से सब राजी थे। वकाल नूह रब्बि ला तज़र अल-अर्ज़ मिन अल-काफ़िरीन दय्यारा इन्नक इन तज़रहुम युज़िल्लू इबादतक वला यज़िदू इल्ला फ़ाज़िरन कफ़ारा। अल्लाह इन बेईमानों का एक बस्ता घर न छोड़, अल-काफ़िरीन दय्यारा एक बस्ता घर भी न छोड़, वो ज़ालिम है जिन्होंने मेरी 900 साल तबलीग का इनकार किया। इन्नक इन तज़रहुम ये बच गए, युज़िल्लू इबादतक जो तेरे मानने वाले होंगे ये उनकी गुमराही का सामान लाएंगे, वला यलिदु इल्ला फ़ाज़िरन कफ़ारा, मुझे तो इनकी नस्लों से भी हिदायत की उम्मीद नहीं है, शायद इनकी औलादें भी कोई गलतकार पैदा ना हो जाए। ये वक्त का पैगंबर कह रहा है। आप कहते हैं सब राजी हूं, आए थोड़ा आगे चलते हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तबलीग किया तो बाप ने घर से कहा खबरदार, मैंने कहा अस्तग़फिर रब्बी इन्नहु काना बी अफिया, अब मैं जा रहा हूं, अल्लाह से माफी मांगूंगा तेरे लिए भी अगर आपने तुझे माफ कर दिया तो। इसी बात कहते हैं यार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पे आए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से सब राजी थे, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से हारून के लिए फिरौन क्या कहे, इन हाजानी लसाहिरानी युरीदानी अन युखरिजाकुम, ये दोनों चाहते तुम्हें यहां से निकाल दे, तो जादूगर है तो नहीं है, सब राजी है। मौलवी नबी का वारिस है, अंबिया से यहां सब राजी नजर नहीं आ रहे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पे आ जाए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से सब राजी है, फमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम, फांसी चढ़ाने के लिए बेईमान आया है ना, और वो सारे आ गए फांसी चढ़ा दे, और अल्लाह पाक ने उन्हें अपनी तरफ बुला लिया है, और उस बंदे की शक्ल बदल दी, उन्होंने कहा फट्टे लाओ, उन्होंने कहा जी मेहंदी क्यों फांसी लगा रही, उन्होंने कहा यही झूठ बोलते लगाओ, आपने को फांसी लाल कर दी, बोला कि शुभ्या लो, और कहते मामला मुश्तबे हो गया, रसूलुल्लाह से सब राजी है। जब आप अलैहिस्सलाम ने ऐलान नबूवत फरमाया तो सबसे पहले जमीन पे हाथ उसी का दिया था जिसने हुजूर की पैदाइश पे खुशी मनाई थी, उसी का हाथ किया था ना, पत्थर उठाने के लिए बोला, ईमान से बोलिए, जब सका चाहता मरसर चौक अपने भतीजे को मारे तो घर छोड़ेगा, तो ये हमें क्यों ताना दिया जाता है, जी वो बात करें जिससे सब राजी हो, जी नहीं हम मुनाफिक नहीं है, मुनाफिक नफक से निकला है, नफक टनल को कहते हैं, सुरंग को कहते हैं, आपने सुरंगी और टनल देखी है ना, ये टनल जैसे ये दरमियानी रास्ता, तो मुनाफिक नफक से है, वो भी कोई दरमियानी रास्ता निकालता है, अल्लाह भी राजी रहे और शैतान भी राजी रहे, यू नहीं हो सकता, यू नहीं हो सकता मेरे भाई, इस तरह नहीं रखा जा सकता। हज किया काबा का और गंगा का स्नान भी, खुश रहे रहमान भी, राजी रहे शैतान भी, यू नहीं होगा, ये मानियत तो जमा है, ये नहीं हो सकेगा। अल्लाह वाले राजी होंगे तो शैतान वालों के दिल दुखेंगे, उनकी दुखती रख पर पांव आएगा बनाएंगे, और शैतान अगर आपसे राजी रहेगा तो फिर भूल जाओ कि रहमान आपसे राजी रहेगा। सते जका रहा है अजल सता इमरोज, अल्लाह ने बात नहीं फरमाया ना, सतेजा कार रहा है अजल से ताज रोज शराब मुस्तफी से शराब बोला। तो मेरे दोस्तों इमाम बुखारी ने भी जाते जाते अल रद्द अल जहमिया, इन जहमियों पर रद्द किया है, पता चला अहले हक और अहले बातिल का फर्क करना ये शुरू दिन से आ रहा है। ले अमीरुल्लाह अल खबीत मिन तय्यिब, अल्लाह पाकी और पलीती को जुदा करते हैं, तो जब आलम हक और बातिल का फर्क करे तो आपको खुश होना चाहिए कि ये अंबिया के रास्ते पे है, नबी का वारिस है, उल्टा उसे डिक्टेट नहीं करना चाहिए, डिक्टेशन देते जी वो बात करें जैसे सब राजी, यू नहीं। तो इमाम बुखारी ने जामियों पे रद्द किया,
और आखिरी रिवायत लाए ये मोतजला पे आते, मोतजला एक ग्रुप था, कदे तजलाना कह के इमाम हसन बसरी अल-मुतवफ्फा 110 हिजरी में मौला ने इनको आलू सुन्नत के जुमरे से बाहर निकाला था, बेईमान था। तो हजरत इमाम बुखारी आखिरी रिवायत की नहीं के खिलाफ लाए, ये जो सुभान अल्लाह व बिहमदी सुभान अल्लाह अजीम की रिवायत है ये इनके खिलाफ कैसे मैं आपके सामने फिट करके बात कर रहा हूँ। सुनिए باب قول الله تعالى ونزل الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر وبه قال حدثنا عامر بن الشعب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان إلى اللسان سبحان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم إمام البخاري فرماتے ہیں باب قول الله تعالى میں مین چپٹر ہیڈنگ قائم کر رہا ہوں अल्लाह की बात को लेकर, वो बात ये है वनज़ुल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा क़यामत के दिन होगा रब वज़्न आमाल के लिए तराजू को रख देंगे व अन्न आमाल बनी आदम व क़ौलहुम यूज़न क्योंकि आमाल बनी आदम और इनकी बातों को तोला जाएगा। उस जमाने के मुतज़िला कहते थे इस तराजू से मुराद इंसाफ है, कोई तराजू नहीं लगेगा कि ऊपर हो जाए या नीचे हो जाए। व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु इसका मुखालफत, इसकी मुखालफत करते थे तो वो गलत कहते थे। इमाम बुखारी इंतराज करने के लायक जी नहीं वह अन्न अमाल बनी आदम व कौलहु यूज़न औ क़ाल तूज़न इनका तो वजन हो। तो उस जमाने में कहते थे नमाज के सवाब का वजन कैसे होगा, ये एक किलो है, दो किलो है, तीन किलो है, ढाई किलो है, कैसे पता चलेगा, जक़ात का कैसे चलेगा, रोजे का कर, ये कैसे हो सकता है। तो उलमा बताते अल्लाह कादर है, अल्लाह कर सकते हैं। आज के दौर में ये बताना बहुत आसान है, वो कहते हैं ना आराज चीज तुल नहीं सकती, मैं कहता हूँ आराज तुल सकती हूँ। आपके मोबाइल में कितना बैलेंस है आप तोलते नहीं, सारा दिन यही काम करते हैं कितना बच गया, नहीं तोलते भी कितना बैलेंस बच गया, ये भी तोलने का एक तरीका है ना, कितनी एमबी बच गई है, कितना पैकेज रहता है, कितनी जीबी रहती है, तो ये भी तो आर्ज है। जिसके वजन बढ़ने से वजन बढ़े नहीं, घटने से वजन घटे नहीं, तो ये तो आर्ज है। जिसमें शुगर का लेवल क्या है चेक नहीं करते, ये भी तोला जाता है। बुखार कितना है ये भी तोला जाता है। खून में आयरन कितना है नहीं तोला जाता। आयरन कहते लोहे को, आपके एक बोतल खून के निकलवा के कहे मुझे इससे दो गार्डर बना दे बन जाएगा, आयरन तोल के दिखाएगा फिर से, वो कहेंगे आपके जिसमें शुगर है एक बोतल खून के निकाल के ब्लड बैंक वालों को कहते मुझे इससे चीनी बना के दे तो चीनी बहुत महंगी चल रही है, बना देगा। तोला तो जाता है लेकिन उसके तोलने की अपनी तरतीब है। डॉक्टर कहते हैं सेब खाया करें, सेब में आयरन है, आपने कभी देखा है कि सेब से कोई आयरन निकल रही हो, भाई तोलने का माना है वो अपने हिसाब से तुलेगी। तो अल्लाह पाक भी नमाज को, रोजे को, ज़कात को, हज को, इस तरह गुनाहों को अपनी तरतीब के वजन अमाल में तोल के सदे को दिखाएंगे, जो कि जो तूने करा था वही भरा है, जैसे करनी वैसे भरनी, ना माने तो करके दे, जन्नत भी है दोज़ख भी है, ना माने तो मर के दे, फैसला हो जाने। तो इमाम बुखारी की रिवायत लाने ये तुलेंगी बातें भी और तुलेंगे अहमाल और अखबार भी। और उसके बाद इमाम बुखारी ने एक इल्मी मसला समझाने के लिए एक मजीद बहस को छेड़ा है इमाम मुजाहिद के वास्ते से, ये मुफस्सिर कुरान हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास के शागिर्द हैं, इमाम मुजाहिद इब्ने मुकातिल रहमहुल्लाह के वास्ते से ये बात लाए। मकाल मुजाहिद अल अदल बिर्रोमिया अल क़िस्तास अल अदल बिर्रोमिया, क्यों लफ्ज़ पीछे आया था वनज़ुल मवाज़ीन अल क़िस्त, अल्लाह इंसाफ का तराजू लाएंगे, तो क़िस्त क़िस्तास फ़ुस्तास ये किस तक माना लाए कि इससे मुराद क्या है, का इस क़िस्त और इंसाफ का मतलब ये है अल अदल बिर्रोमिया, इसको इंसाफ के माना में लेते हैं रोमी जबान में। रोमी जबान का माना बात अरबी है तो रोमियों को क्यों की, रोमियों को अरबी में मदयसर कहते हैं जिसे हम अंग्रेज कहते हैं। तो इमाम बुखारी ने समझाने के लिए इशारा दिया है कि दीन की बात समझानी हो तो दूसरे की जुबान पढ़ी जा सकती है, दीन के मैसेज कन्वे करना हो तो पढ़ा जा सकता है। आज कोई बंदा इंग्लिश पढ़कर दीन का मैसेज काफरों तक पहुंचाए तो ये इस बात से जायज हो जाएगा
साबित है कि अल अदल बिल रोमिया, इसमें इमाम बुखारी रोमी जुबान की मदद लेकर रोमी जुबान का तर्जुमा बता रहे हैं, तो दूसरे की जुबान इस वजह से जरूरत तक पढ़ना जायज हो जाती है। अच्छा, वही कौल अल किस्त मस्दर मुक्सद कहकर इमाम बुखारी ने इसके लफ्ज बनने किससे बना किससे न बना इस तरफ इशारा करके कहा कि इसका एक माना जो आदिल बनता है, अगर फर्क खत्म हो जाए आदिल है अदल से, माना उदूल हो जाए तो वह ना इंसाफी हो जाती है। फिर आगे दूसरी आयत से कहा तो अमल कासित फवल जाए, सूरत जिन की आयत लेकर आए जिन पहले की कि अमल कासितून फकानु लजहन्नम हतबा, उसकी तरफ इशारा करके फरमाया इसका एक माना उलट भी हो जाता है, यानी इसको किस माना में इस्तेमाल करते हैं दोनों माने समझा। फिर रिवायत है वही ही काल हद्दसना अहमद बिन शताबी और अशताबी दोनों है, काल हद्दसना मोहम्मद बिन फुज़ैल अन उमारत बिन साका या नबी ज़ुरा अन अबी हुरैरा, हजरत इमाम बुखारी इसमें पांच रावी लाए हैं, एक सहाबी और पांच और हैं, चार और हैं, अहमद बिन अशताब मोहम्मद बिन फुज़ैल उमारत बिन साका, ये जो दो नाम है ये तीन नाम है, इन तीनों के ओरिजिनल नेम जिक्र है, और अगले जो दो हैं ताबी और सहाबी हजरत अबू ज़ुरा और हजरत अबू हुरैरा, इन दोनों की कुनियत जिक्र है। हजरत अबू ज़ुरा का असल नाम हरीम है और हजरत अबू हुरैरा का असल नाम अब्दुल रहमान, तो इनकी इसमें शोहरत की ये जिक्र कर दिया। उसके बाद इनकी रिवायत लाए قال قال النبي صلى الله عليه وسلم, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कलिमतान मुराद कलामान, दो बातें दो जुमले दो कलमे ऐसे हैं, कैसे हैं उसकी सिफत लाए, हबीबतान यानी महबूबतान, अल्लाह को बहुत ज्यादा प्यारे हैं। अच्छा, अल्लाह को बहुत ज्यादा प्यारे हैं, इला रहमान अल्लाह को बहुत महबूब है, सवाल उठता था बड़े महबूब होंगे जो अल्लाह को प्यारे होंगे उनको तो पढ़ना बड़ा मुश्किल काम होगा, बड़ा गर्म वक्त लगेगा उस पर, इतने अल्लाह के महबूब दो कलमे कितने मुश्किल से पढ़ेंगे। फरमाया जी नहीं, खफीफता के अलग निशान पढ़ने में बहुत आसान है, जबान पे बहुत आसान है, बहुत हल्की है का जी हाँ। फिर सवाल उठता है कि जो जबान पे हल्की है पता नहीं उनका सवाब कम है या ज्यादा है, ये नहीं पता सवाब कितना होगा, ये दफा दखले मुकद्दर इसे कहते हैं, दरमियानी एतराज पे जवाब दे एतराज नकल किए बगैर, जिनने जामी पढ़ी और समझी और मेरी बात समझेंगे। अगला जवाब अल्लाह के रसूल की तरफ से आया जी नहीं, अल्लाह को महबूब भी है और कलमे जुबान पे हल्के भी हैं लेकिन सवाब पे कम नहीं है, सकीलतान फिल मीजान, जो तराजू लगेगा उसमें भारी हो जाएंगे। ये मीजान कहकर वनज और मवाजीन और किस्त कहकर ये हदीस और हदीस के बाप में मुआफ़त पैदा कर दिए कि दोनों की बातें हो, ये दावे की दलील आ गई। वो लफ्ज क्या है, वो कलमे क्या है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अज़ीम, आप भी कहें दो बुजुर्गों का हाशिया, नंबर एक हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नौतवी रहमतुल्लाह, जो उनका हाशिया 10 पारों का और 20 पारों का हाशिया उनके उस्ताद हजरत मौलाना अहमद अली सहारनपुरी ने मौजूद है, इन दो का हाशिया लिखा हुआ है, अंदाजा लगा हजरत के नानोतवी रहमतुल्लाह को फैज कहां कहां तक है। तो इस हाशिये में मुआशी लिखते हैं कि ये रिवायत तो इमाम बुखारी किताब उद्दावात में पहले भी लेकर आए हैं, इधर दोबारा लाए हैं, पहले लेकर आए मसला साफ कर दिया, दोबारा क्यों लाए, हमद के लिए, हमद तारीफ को कहते हैं और तारीफ में हुजूर का नाम तारीफ वाला तो खत्म नबूवत का सबूत, तो ये भी खत्म किताब का सबूत है, तो सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, ये इस मौसम से लेकर। अच्छा, तो वहां जो रिवायत लाई है थोड़े से लफ्ज उसके तब्दील है, वो रिवायत क्या है, वो यहाँ मुस्तकिल ने पूरी रिवायत लिखी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन्ना मन कान, जो बंदा कहेगा सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, आप भी कहें सुभान अल्लाह व बिहम्दिही फी यौम मिया तबर्रा, एक दिन में 100 बार कहेगा, एक दिन में 100 बार कहेगा, हतत अनहु खताया, अल्लाह इसकी गुनाहों को मिटा कर, व इन कानत मिस्ल ज़बदिल बहर, वो समंदर की छाल के बराबर क्यों ना हो गुनाह में। इमाम बुखारी ने मतलब वही बात यहाँ कर रहा है, इसीलिए इख्तिताम बुखारी है तो मुनासिब है कि आप और हम सब एक मंच पर यहीं बैठे बैठे और मेरी माँ मैंने भी यहीं बैठे बैठे अपने हाथों पर हम 100 बार सुभान अल्लाह व बिहम्दिही पढ़ें।
ये हदीस पाक में सिर्फ इतनी कही है सुभान अल्लाह व बिहमदिही, सवाल पूरा करने पर दुआ कर लें। ये रोजाना की बुनियाद पे पढ़ा करें, इसको बहुत बड़ा अजर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुन के बंदा आगे पहुंचाए तो इसकी बहुत बड़ी फजीलत है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नज़रुल्लाहु अमरान समिया मखालती, अल्लाह उसके चेहरे को तरोताज़ा रख के लिए हदीस को सुन लेते हैं। फहाफिज़ा उसे याद कर लेते हैं, वबाहा उसे मजबूत कर लेता है, वअद्दाहा कमा समिया और जैसे पढ़ा और सुना था वैसे आगे पहुँचा देते हैं। उस बंदे को तो हुज़ूर की दुआ है, अगर हुजूर की दुआओं में बंदा शामिल होना चाहता है तो हदीस को आगे पहुंचाने का काम कर ले तो बहुत बड़ी फजीलत है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ पढ़ने पढ़ाने वालियों को और पढ़ने पढ़ाने वालों को सबको। अल्लाह पाक मुबारक फरमाए, अल्लाह आप लोगों के सिरात मुस्तकीम अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين